तो आज हमारे पास एक ये रेडमी का फ़ोन है, रेडमी 6A। तो अभी तो ये ऑन नहीं हो रहा है और इसको चार्जिंग पे लगाया है। चार्जिंग में भी कोई मतलब दिखा नहीं रहा है, चार्जिंग वगैरह नहीं हो रहा है। तो अभी सबसे पहले हम इसका जैक चेक करेंगे, किस चीज़ में दिक्कत है। सबसे पहले हम 20 वोल्ट डीसी पर मल्टीमीटर को सेट, उसके बाद हम फ़ोन को चार्जिंग में लगाएंगे और उसके बाद हम चार्जिंग जैक पर 5 वोल्ट डीसी चेक करेंगे। तो ये 5 पिन है इसकी, ये देखो। अभी हमने इसको लगा दिया ठीक से। अभी इसका कोई वैल्यू नहीं दे रहा, कोई वोल्टेज नहीं दे रहा है, तो मतलब जैक में प्रॉब्लम है इसकी। ये सारी चीज़ तो अभी इसका हम जैक निकालेंगे। और एसएमडी से जो हम जैक निकालते हैं तो उसकी वजह से क्या होता है, ज़्यादातर माइक जो है ख़राब हो जाता है। तो आज हम जैक निकालेंगे आयरन से, और आयरन का जो टेम्परेचर है वो रखेंगे हम 400 से ऊपर, 450 के आसपास। ठीक है, तो 450 टेम्परेचर हो गया हमारे आयरन का। तो सबसे पहले हम इस पर फ्लक्स लगाएंगे। तो अब आयरन को हम सिर्फ इसके ऊपर रखेंगे ऐसे, ऑटोमेटिक ये हीट हो जाएगा सारा पूरा। ये सिर्फ इतना ही पार्ट हीट होगा, प्रेस नहीं करना है, सिर्फ रख के रखना है उसको। और ये निकल गया आराम से, बड़े ही प्यार से। इससे कोई दिक्कत नहीं हुई, सिर्फ यहीं का जो सरफेस है इसका हीट हुआ, माइक तक कुछ भी नहीं हीट पहुंची। तो इस वजह से ना माइक ख़राब होता है और आराम से जैक निकल जाता है। तो अब हम इसको डिसोल्ड करेंगे डिसोल्डरिंग वायर से। और ये पहले हम फ्लक्स लगाएंगे, उसके बाद डिसोल्ड वायर से डिसोल्ड करके देंगे। तो डिसोल्ड हो गया। अब इसको पहले क्लीन करेंगे। अब इसको साफ़ कर लेंगे अच्छी तरीके से थिनर से, कॉटन की मदद से। इस तरीके से आराम से साफ़ करेंगे, ये बोर्ड टेढ़ा ना हो। ऐसे इसको डालते हो थिनर पे। तो ये क्लीन हो गया पूरा अच्छी तरीके से। तो अभी हम ये जैक इसमें लगाएंगे, नया जैक है। तो इस तरीके से पहले इसको हम बैठाएंगे प्रॉपर। इसकी जो आगे की ये जो पिन है वो बैठनी चाहिए चारों, 5 पिन होती हैं, पाँचों अटैच होनी चाहिए नीचे। तो अब ये प्रॉपर बैठ गया है। ठीक है, अब हम इस पर थोड़ा सा फ्लक्स लगा लेंगे। हम्म। हम्म। हो रहा रिकॉर्डिंग इससे स्थिर होता है।
है।